फ्रेंड्स, वेलकम टू देसी जायका। तो आज मैं बना रही हूँ मावा कपकेक। तो चलिए शुरुआत करते हैं बनाने के लिए। ये बहुत ही डिलीशियस टेस्टी बनते हैं। तो आपको बता देती हूँ इसमें क्या क्या चीज़ें लगेंगी। सबसे पहले यहाँ पर लियो मैं 160 ग्राम मावा लियो। ये रेडीमेड बाज़ार में मिल जाता है दूध की डेयरी की दुकान में। और उसके बाद यहाँ पर लियो मैं 200 ग्राम मैदा है। उसके बाद शुगर पाउडर है, 150 ग्राम शुगर पाउडर है और 50 ग्राम दही है और 100 ml ऑयल है, वेजिटेबल ऑयल कौन सा भी आप ले सकते हैं जैसा आप किचन में यूज़ करते हैं वो। उसके बाद 150 ml दूध है, हल्का सा गुनगुना गरम करी हूँ मैं थोड़ा सा। उसके बाद वनीला एसेंस के बूंदे चाहिए 4-5 और बेकिंग पाउडर है 1 चम्मच, आधा चम्मच बेकिंग सोडा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बनाने के लिए। तो कपकेक का बैटर बनाने से पहले देखिए पतीले को रख चुकी हूँ, इसके अंदर एक रिंग रखी हूँ। सबसे पहले इसको करना ज़रूरी है, फ्री हीट करना। उसके बाद में वो बना के और एक प्लेट रख देती हूँ मैं। एकदम स्लोली ढक्कन लगा के इसको गर्म करना है। तो चलिए अभी बैटर बनाना शुरुआत करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर शुगर को ऐड कर लेती हूँ। उसके बाद ऑयल, इनको अच्छे से मिक्स कर लेना। तो अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें मावा को ऐड कर लेंगे और आधा दूध, अच्छे से इसको भी मिक्स कर लेंगे। लगभग इससे 1 मिनट तक मैं अच्छे से बीट कर चुकी हूँ। तो अभी इसमें सारी चीज़ें ऐड कर लेंगे एक एक करके। इसको भी थोड़ा सा
तो कंप्लीट यहाँ पर 25 मिनट हो चुके हैं। तो आपको बता देती हूँ मैं चेक करके। ये देखिए अच्छे से कपकेक बन चुके हैं। अगर समझिए थोड़ा सा आटा लग गया तो और आप 5 मिनट छोड़ दीजिए। तो ये 25 मिनट में अच्छे से पक चुके हैं। तो यहाँ पर गैस बंद कर लेती हूँ मैं और ठंडे होने देती हूँ। तो यहाँ पर कपकेक ठंडे हो चुके हैं। थोड़ा सा मैं इसमें क्रीम ऊपर डेकोर कर लेती हूँ और थोड़ा सा स्प्रिंकल भी डाल लेती हूँ। तो चलिए बता देती हूँ मैं आपको।